सो ये सेकंड वीडियो है अबाउट दिस कीबोर्ड। सो फर्स्ट टाइम मैंने ये कीबोर्ड फिर से सेम कीबोर्ड परचेज़ किया और इस बार इसमें कीज़ थोड़ी प्रीमियम सी लग रही थी, तो मुझे लगा कि इन लोग ने इम्प्रूव किया है और अच्छी कीज़ डाली है। पर ये चला अच्छा खासा, पर अगेन मैं इसको इस रूम में छोड़ के गया 3-4 दिन के लिए, और ये जो प्रॉब्लम आती है इसमें कीज़ मल्टीपल कीज़ प्रेस होने की, वो आती है मॉइस्चर के वजह से। यहाँ देखोगे ये मेरे विंडो पे भी ये मॉइस्चर जम गया है। बारिश का सीज़न है, मुंबई के एरिया में, कोंकण एरिया में बहुत सारी बारिश होती है, तो ये मॉइस्चर के वजह से बहुत प्रॉब्लम हुआ है। इस पे मैंने हेयर ड्रायर गर्म करके बहुत देर तक मारा, तो कुछ बटन ठीक हो गए, थोड़ा यूज़ करने के बाद ठीक हो गए। और बात रही RGB कीज़ की, तो ये मैं बंद कर देता हूँ। ये 3-4 कीज़ फिर जल रही है बंद करने के बाद भी, तो मुझे लग रहा है कि ये भी प्रॉब्लम हो सकती है, ये भी मॉइस्चर के वजह से हुआ होगा। मैं सजेस्ट करूँगा इस कीबोर्ड के लिए मत जाओ, क्योंकि अगर आप, मैं दूसरी बार लेकर मुझे अच्छा लग गया था, क्योंकि इसका ये आर्म रेस्ट और ये प्राइस पॉइंट में बाकी अच्छा रिस्पांस था। पर अगर मैकेनिकल कीबोर्ड का पॉइंट ये होता है कि भाई आपको ये लंबा टाइम दे। अब मैं इसे जैसे तैसे चलाऊँगा, 1-2 महीने चल गया तो ठीक है, और ज़्यादा तो ठीक है, नहीं तो मैं जो मैकेनिकल कीबोर्ड इस बार बाय करूँगा उसमें मैं चाहूँगा कि वो एक बोर्ड पे ना अप्लाई हो। जैसे कि ये सारा एक सिंगल PCB पे अप्लाई है, तो जब प्रॉब्लम आता है तो पूरे कीज़ में प्रॉब्लम आता है। लेकिन कुछ ऐसे मैकेनिकल कीज़ होते हैं जैसे लॉजिटेक वगैरह के, जिसमें ये पूरा की रिप्लेसेबल भी होता है, ये सॉल्डर्ड है पूरा, तो वैसे मैं प्रेफर करूँगा। पता नहीं ये इंडिविजुअल की से है, देखो कितने सारे कीज़ दब रहे एक की दबाने पे। तो ये बहुत ख़राब कीबोर्ड है। इसका नाम है रेड गेयर शैडो ब्लेड मैकेनिकल कीबोर्ड। मुझे ये आर्मरेस्ट बहुत अच्छा लगा था इसका, पर अब धूप भी नहीं हो रही इतनी कि मैं इसे धूप में रखूं। मैं हेयर ड्रायर वगैरह मारता हूँ, धूप में रखता हूँ, और अगर ये अच्छे से चल गया तो मैं एक और वीडियो डाल दूँगा। ओके, बाय।